दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, आपका फेसबुक अकाउंट एज ए वर्क नहीं कर रहा है, यानी फेसबुक अकाउंट के अंदर जब आप कोई स्टोरी प्ले कर रहे हैं तो उसका म्यूजिक साउंड प्ले नहीं हो रहा है। अगर आपके भी फेसबुक स्टोरी पर म्यूजिक साउंड नोट प्ले की प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करते हैं, कैसे सही करते हैं, वो आज के इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं। वीडियो दोस्तों इन्फॉर्मेटिव के साथ साथ नॉलेजेबल भी रहने वाली है, तो आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। इसके लिए आपको अपने फेसबुक पर जाना है और फेसबुक में ये प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों आप सभी ट्राई कर चुके हैं, लेकिन आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको नहीं मिला है। अब आपको बताने वाला हूं कि हम अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे निकालते हैं। इसके लिए आपको अपनी प्रोफाइल पिक्चर पर जाना है। प्रोफाइल पिक्चर पर जैसे ही क्लिक करते हैं आपको नीचे जाना है। नीचे आप जब जाएंगे तो यहाँ आपके सामने आएगा हेल्प एंड सपोर्ट। हेल्प एंड सपोर्ट पर जाने के बाद आपको सपोर्ट पर जाना है। यहाँ सपोर्ट जाइए, यहाँ रिपोर्ट है प्रॉब्लम, आपको इस पर नहीं करना है तो दोस्तों रिपोर्ट है प्रॉब्लम पर जाएंगे, यहाँ ओके करिए और आपकी जो प्रॉब्लम आ रही है उस प्रॉब्लम को यहाँ से दोस्तों डायरेक्टली आप फेसबुक को अपनी प्रॉब्लम रिपोर्ट करिए। और हेल्प एंड सेंटर से भी आप अपनी प्रॉब्लम, वहाँ एक फीडबैक का ऑप्शन आता है, आपको फीडबैक देना है कि हमारे में ये प्रॉब्लम आ रही है और पिछले 1-2 दिन से ये प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं। पूरी जानकारी आप इनको देकर आप यहाँ से जो ये फीडबैक है, इस फीडबैक के जरिए यहाँ से फीडबैक दीजिए और आपको आपकी इस प्रॉब्लम का कंप्लीट सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आप अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकते हैं। कॉन्टैक्ट अस पर जाकर आप इन फेसबुक वालों से कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं कि सर हमारी ये प्रॉब्लम है, इनकी मेल आईडी पर आप मेंशन करिए और नीचे आप रिलेटेड कंटेंट है उस रिलेटेड कॉन्टैक्ट्स करिए और वहाँ से आप अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालिए ताकि आपके फ़ोन की प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल सके। आई होप दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो एंड अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।